कैसे हैं आप सब? सो लेट मी इंट्रोड्यूस माई सेल्फ फर्स्ट. माई सेल्फ डॉक्टर अमित. आई एम हियर टू टेक योर बायोलॉजी लेक्चर्स. सो आई थिंक दिस इज ICSE 9th बैच, राइट? और आपका ये मेरा फर्स्ट लेक्चर है, राइट? So, are you all ready? Excited? So, let's make this journey more exciting and beautiful. So, let's walk with me. Come on, हम पहले क्या करेंगे? Biology क्या है? हम क्या study करने वाले? अब से लेके अगले मेरे जो भी lectures होंगे, जो मैं आपके लूँगा. So, we'll be studying about the life. What is biology? It is all about our life. So, to begin with, we will first see how this life is, what this life is, and how it was. So, are you all ready? Come on, excitement chahiye mujhe. I know this is virtual medium and we are interacting for the very first time. Aapne mujhe dekha nahi hai, maine aap sab bachcho ko dekha nahi hai. But still, we are aiming towards the best, right? You are students of SSR Academy. And SSR Academy is committed to give you the best of best, right? So, let's walk with me into the beautiful world of biology. So, the universe is a very big place. Dekh rahe ho aap? Kya hai? Ye universe hai pura. Billions of galaxies. See?
हाँ जी, तो मजा आया? हैव यू एंजॉयड? सो वी हैव सीन द ब्यूटी बायोलॉजी और अभी हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे. इजंट दैट इंटरेस्टिंग? सी आई एम हियर टू मेक इट मोर एंड मोर इंटरेस्टिंग, ईजी. एंड माई ओनली मोटिव, लिसन लिसन वेरी केयरफुली, माई ओनली मोटिव इज to teach you biology in the simplest way and to make it just fun. आप बिल्कुल enjoy करना है आपको. Enjoy करते करते notes लिखना है, keywords लिखना है. We will study about tricks, mnemonics, different terms in biology. There are so many exciting things. So are you all ready? Come on, excitement होना चाहिए. I know I am unable to listen your answers. This is virtual medium, but I know mentally you are with me. You are answering yes and you are all ready. Because we want to score the maximum. It's not about ki aap doctor banna chahte ho aage ya nahi. It is about understanding the nature. It is about understanding our human body. Isn't that exciting? Kyun? To isliye bas ise enjoy karo. एग्जाम में तो मार्क्स अपने आप आ जाएंगे. बिल्कुल मेरे साथ चलो. क्या एग्जाम का टेंशन ले रहे हो? एग्जाम तो आप आउट ऑफ स्कोर करोगे. आई एम ऑल श्योर अबाउट दैट. सो जस्ट एंजॉय द प्रोसेस ऑफ लर्निंग. बिल्कुल बोर नहीं होने दूंगा मैं. दैट्स माय कमिटमेंट. एंड आई विल बी वेटिंग फॉर योर फीडबैक्स. जो भी आपको डाउट्स हैं, आई एम ऑलवेज रेडी टू आंसर ऑल ऑफ दोस डाउट्स. बिल्कुल ओके. आई एम लाइक योर फ्रेंड. डोंट कंसिडर कि यार ये डॉक्टर है, ये क्या हम कैसे इन्हें कुछ पूछे. डोंट वरी डॉक्टर. आई एम डॉक्टर इन हॉस्पिटल्स, बट फॉर यू आई एम जस्ट योर बायोलॉजी टीचर. आई एम योर फ्रेंड. सो जस्ट बी एश्योर्ड, आई एम ऑलवेज देयर फॉर यू. एंड जस्ट लेट्स स्टार्ट, राइट? सो बायोलॉजी, बिफोर स्टार्टिंग टूडेज टॉपिक, यू शुड अंडरस्टैंड वॉट इज बायोलॉजी. वॉट इज द मीनिंग ऑफ बायोलॉजी? ये सब्जेक्ट का मीनिंग क्या है? Because see, without understanding meanings of terms, we can't say, na? So first is bios, right? Bios means life, and logos, logos means study. So biology is all about study of life. Biology is all about study of life. This is your first lecture. I just want to give you the brief idea about the things we are about to learn and in what way we will learn. See, this is one of the tricks to study the terms in biology, different words. Kaise decode karna hai hame words ko. See, bios, this is one of the word, na? You can see when we see this name as biology, there are two things it is made up of. One word is bios, one is logos. In dono ko milke bana hai biology. It is study of life, right? जो कि हम सीखने वाले हैं. इट इज अबाउट एवरी लाइफ, लाइफ ऑफ ऑर्गेनिजम्स, लाइफ ऑफ प्लांट्स, लाइफ ऑफ एनिमल्स, लाइफ ऑफ ह्यूमंस, सब कुछ. और ये कितना इंटरेस्टिंग है, राइट? सो देन वन मोर थिंग, आप कहोगे बायोलॉजी का मीनिंग तो सर हमने समझ लिया, देन हु इज द फादर ऑफ बायोलॉजी? किसने बायोलॉजी को इन्वेंट किया था? सो फादर ऑफ बायोलॉजी इज, name of scientist is Aristotle. He was the first person who studied animals in sufficient details. That's why he is called as founder or father of biology. शायद आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं इस इंट्रोडक्टरी सेक्शन. सो हम सिर्फ एक दो चीजें सीखेंगे इसमें, एंड देन वी विल मूव ऑन टू अवर मेन टॉपिक. सो फादर ऑफ बायोलॉजी इज एरिस्टोटल. याद रहेगा, डिफरेंट सब्जेक्ट्स है ना. जैसे फादर ऑफ फिजिक्स, ऑल ऑफ यू नो देयर आर डिफरेंट साइंटिस्ट लाइक आइजैक न्यूटन एंड मेनी अदर हु इन्वेंटेड सो मेनी थिंग्स, लाइक आइंस्टाइन हु गेव द थ्योरी ऑफ ई इज इक्वल टू एम सी स्क्वायर. दैट्स व्हाई दे हैव इन्वेंटेड द कोर ऑफ दोस सब्जेक्ट्स. दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड एज फादर, फाउंडर ऑफ दैट सब्जेक्ट. लाइकवाइज एरिस्टोटल हैज स्टडीड एंड ही वॉज द फर्स्ट पर्सन टू स्टडी एनिमल्स इन डिटेल्स अबाउट द सेल्स एंड हाउ इट फंक्शन, हाउ इज द लाइफ. दैट्स व्हाई he is father of biology, right? He is also called as father of zoology. Ab aap kahoge sir what is zoology? It is one of the branches of biology. See, one and the same,
father of zoology, Aristotle. What is biology is divided into three core branches. What are those? Right? First is botany. Second is zoology. And third, what is third? Human biology. Asan hai. Right? Human biology. So आप पूछेंगे सर वॉट इज बॉटनी. बॉटनी स्टडी ऑफ प्लांट्स, जो कि आज हम सीखेंगे टिश्यूज में. वी ऑल्सो विल स्टडी अबाउट एनिमल्स टिश्यू. वॉट इज जूलॉजी, स्टडी ऑफ एनिमल्स. प्लीज मेक नोट्स. ओके, नोट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. वॉट एवर थिंग्स की वर्ड्स आई एम गिविंग यू हियर, प्लीज कीप ऑन मेकिंग नोट्स. जस्ट पॉज द वीडियो एंड मेक द नोट्स ऑफ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स. देन डेफिनेटली आफ्टर लेक्चर यू विल स्टडी थ्रू योर टेक्स्ट बुक. Then you will add on into your notes, right? At the end, आप textbook के through जाओगे तो exam में आपको recall कैसे होगा? You need to be prepared with your handwritten notes, and that is what toppers do to score maximum in any subject. So that's the trick. So notes are very important. अब से मैं जो भी आपके lectures लूँ, okay? आगे से जो भी आपके लेक्चर्स लो, आपको हर एक सब्जेक्ट्स के हैंड रिटन नोट्स बनाना है. वेरी इंपॉर्टेंट. व्हेन एवर आई एम टीचिंग, इफ यू थिंक इट इज गोइंग फास्ट और यू आर अनेबल टू मेक द नोट ऑफ दैट पॉइंट, जस्ट पॉज दैट वीडियो विच एवर यू आर वॉचिंग ऑन यूट्यूब एंड राइट डाउन इन योर नोटबुक. राइट, नोटबुक में आपको लिखना है कीवर्ड्स, नेमोनिक्स, कीवर्ड्स, नेमोनिक्स, ट्रिक्स, जो कि आपको हेल्प करेगा. राइट, एंड डेफिनेशंस डेफिनेटली, जो कि एग्जाम में पूछते हैं. देन सच टाइप ऑफ क्वेश्चंस ऑफ फादर ऑफ बायोलॉजी एंड ऑल, तो आपको ये सब कुछ लिखना है. सो राइट नाउ मेक अ हैबिट ऑफ मेकिंग नोट्स राइट फ्रॉम द स्टार्ट. दैट विल हेल्प यू इन एग्जाम. ओके, then what is human biology? In human biology we study about human body. So these are three branches of biology. Asan hai. Okay, father of biology Aristotle hai. Then who is the father of botany? Sir humne father of biology seekh liya, zoology seekh liya, which is study of animals, Aristotle hai. Who is the father of botany? Jisne plants ko study kiya tha. So father of botany is jisne plants ko sabse pehle study kiya aur उसमें रिसर्च किया. द नेम इज थियोफ्रेस्टस. व्हाट? थियोफ्रेस्टस. राइट, जब आप दो तीन बार पढ़ोगे आपको रिकॉल हो जाएगा. दिस आर द साइंटिस्ट हु वेयर द पायोनियर्स इन देयर वर्क. सो ग्रीक वेयर प्रोबेबली द पायोनियर्स ऑफ ऑर्गेनाइज स्टडी ऑफ बायोलॉजी एंड फ्यू ऑफ द साइंटिस्ट हैव मेड इट विद द फाउंडेशन. सो फादर ऑफ बॉटनी इज थियोफ्रेस्टस. Right, important. Then lastly, who is father of human biology? Means father of medicine. जब हम patients को देखते हैं hospitals में, उनको हम treatment देते हैं, so आप देखते हो बहुत doctors एक oath लेते हैं, that is called as Hippocratic oath, to treat the patients for their best. मैंने भी जब मेरी doctory की थी मैंने भी ये oath लिया था. So you remember the Hippocratic oath, that is I will treat my patients equality, sincerity and with all my dedication. So, Hippocrates ne kya kiya tha? He rationalized the science of healing and treating sick. So, Hippocrates is the father of Hippocrates. Hippocratic oath. Hippocrates is the father of medicine. That's it. These are the three fathers. And in introductory lectures, there are many things like different branches of biology, which is very easy. You can read out. And if any doubts, please feel free to ask me. आसान है, हमने सीख लिया. Now we'll move on to the next cell, right? This is the second topic of your biology textbook, जो कि आपने पढ़ लिया है, right? स्नेहल सर ने आपको सिखाया है ये topic. Cell is the unit of life. सर ने detail में लिया है. अभी मैं सिर्फ आपको core concept बताऊंगा, क्योंकि आपको tissues ये topic समझने के लिए आपको सेल के रिलेटेड एक बेसिक आइडिया होनी चाहिए. सो इट इज जस्ट अ स्मॉल रिविजन अबाउट सेल. व्हाट सेल इज, व्हाट इज सेल? कम ऑन एवरीवन, आपको पता है, हमने ये एट्थ में भी सीखा है. सेल इज फंडामेंटल, एग्जाम में पूछा तो आपने ये लिखना चाहिए, सेल इज फंडामेंटल
structural and functional unit of life. Structural and functional unit of life, very important. इससे तो हम ह्यूमन बॉडी, एनिमल बॉडी, प्लांट्स बॉडी कहां से शुरू होते हैं? दिस सिंगल सेल, राइट? सी, दिस इज द पिक्चर ऑफ सेल, दिख रहा है आपको? हाउ ब्यूटिफुल इट इज. इट इज द स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट ऑफ लाइफ. सेल क्या है ये? दिस इज सिंगल सेल, वी आर स्टडिंग अंडर माइक्रोस्कोप. क्या क्या है इस सेल में? सेल हैज सेल मेम्ब्रेन, ये आउटर जो है ये सेल मेम्ब्रेन है, राइट? देन देयर आर डिफरेंट ऑर्गेनल्स, ये आपको दिख रहा है? दिस ऑर्गेनल, दिस इज कॉल्ड एज न्यूक्लियस. देन देयर आर माइटोकॉन्ड्रिया, देन देयर आर डिफरेंट ग्रैन्यूल्स, एंडोप्लाज्मिक रेटिक्यूलम, देन देयर आर अदर स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट इन एनिमल सेल एंड इन प्लांट सेल. क्या होता है? देयर आर प्लास्टिड्स, क्लोरोफिल. डिफरेंस क्या है? प्लांट सेल में सेल वॉल होता है. सपोज इफ दिस इज अ ह्यूमन और एनिमल सेल, क्योंकि इसमें सिर्फ ये सेल मेम्ब्रेन है, राइट? दिस सेल मेम्ब्रेन इज लाइन. बट अगर ये एनिमल सेल होता, सॉरी, इफ अगर ये प्लांट सेल होता, प्लांट, तो प्लांट में क्या होता है? और एक आउटर सेल वॉल होता है जो कि डिफरेंशिएट करता है. आपने डिफरेंस बिटवीन प्लांट एंड एनिमल सेल सीखा है. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सो यू मस्ट रिवाइज दैट. ओके, एग्जाम में बिल्कुल पूछते ही है, What is the difference between animal and plant cell? आपको differentiate करना है कि plant cell में क्या होता है, animal cell में क्या होता है, right? और आपने पढ़ा भी है अच्छे से कि plant cell में cell wall होता है, animal cell में no cell wall. Centrosomes are not present in plant cell, while centrosomes are present in animal cells. Vacuoles जो होते हैं वो छोटे छोटे होते हैं animal में, while अगर ये rectangular plant cell है तो इसमें बड़े vacuoles होते हैं जिसके अंदर cell sap and other fluids होता है, right? Then there are cytoplasm is not so dense in plant cell, animal cells में बहुत होता है. So these are the few differences which are there, right? Clear है? So this is all about cell, right? इसके बाद हम आज का हमारा main topic पढ़ेंगे, which is tissues. What is the name of today's topic? Third topic of your textbook. The name is tissues. That was a quick revision about cell and other things. Now the name of your topic which we are going to study, kya hai name? Everyone come on, the name is, so about tissues, first of all we need to understand what is the definition of tissues, exactly is word ka meaning kya hai, right? Please make notes about definition keywords, please. I am again repeating, if needed you must pause the video in between, make notes which will be useful for your revision to score the maximum, and then continue listening to next portion of lectures, right? Thoda time lagega, but please make habit. Bachcho, ye aapko bahut helpful karega, okay? So what is tissue? Sir, agar hume exam mein iski definition puchhi jaye, definition of tissues, either in the form of MCQ or in the form of a short note, to hum kya likhenge? A tissue, come on, write down, is a group of similar cells. Remember, similar cells performing a specific function. आसान है, okay. अगर कोई confusion है तो हम इसे समझ लेंगे. See, हमने अभी cell देखा, एक cell है जो हमने अभी एक विजुअल के थ्रू देखा, राइट? इसमें डिफरेंट ऑर्गेनल्स है एंड एन ऑर्गन इज मेड अप ऑफ मेनी मेनी सेल्स, राइट? सो ये जो ग्रुप ऑफ सेल्स है, सी दिस सेल विल कीप ऑन डिवाइडिंग ना. आपने सीखा है सेल में क्या होता है? डीएनए, आरएनए, क्रोमोसोम्स. सो ये क्या करते हैं? रेप्लीकेट करते हैं. एक सेल का क्या होगा? ए वन सेल विल डिवाइड इनटू टू डॉटर सेल्स, देन दे इनटू मोर टू. इस तरह से क्या होगा? They will keep on making a group of cells. This group of cells is called as tissue. Bilkul aasan hai. Then here there is a catch. In definition, you must write similar cells. Ye bhoolna nahi hai. I'm underlining similar cells. Please underline in your notes. Exam mein aapko ye term likhna hi hai. Agar aap similar cells nahi likhoge, then
हाउ इट कैन बी अ स्पेसिफिक टिश्यू परफॉर्मिंग अ फंक्शन, कैसे होगा, ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल होना चाहिए ना. सपोज ह्यूमन बॉडी का एग्जाम्पल ले, इफ ह्यूमन बॉडी में अगर क्या है, अगर ह्यूमन बॉडी में हमने एक सेल लिया है, सी वन ऑफ द सेल इन ह्यूमन बॉडी, मैंने अंडरलाइन इसे मार्क किया है, राइट. अब ये क्या है, ये तो पूरा टिश्यू है, वॉल, दिस इज अ टिश्यू, कंसिडर इट एज अ टिश्यू ऑफ ह्यूमन बॉडी, कोई भी इपिडर्मिस, स्किन, कोई भी पार्ट का. तो अभी क्या है, ये क्या है, ये टिश्यू क्यों बोलते हैं हम इसे, बिकॉज इट इज ग्रुप ऑफ सेल्स. आप देख रहे हो कैसे यहाँ पे सभी सेल्स एक साथ में अटैच है और ये सिमिलर लुकिंग है, यू कैन सी देयर फीचर्स आर सेम, न्यूक्लियाई ओरिएंटेशन, ये न्यूक्लियस है सिमिलर, राइट, ये राउंड न्यूक्लियस इनसाइड, देन देयर आर अदर ऑर्गेनेल्स इनसाइड जो कि यहाँ पे नहीं दिखा है बट होते हैं. सो दे आर ऑल अरेंज्ड एंड दे आर फॉर्मिंग अ ग्रुप ऑफ सेल्स, दैट्स व्हाई, बट दे आर सिमिलर सेल्स, रिमेंबर सिमिलर. अगर ये लिवर है, सपोज दिस इज योर बॉडीज लिवर सेल, तो ये क्या है, ये सभी लिवर सेल्स ही होंगे, आप इसे हार्ट सेल के साथ नहीं कनेक्ट करोगे, हार्ट सेल इज अ डिफरेंट सेल, ग्रुप ऑफ सेल, राइट. या फिर अगर आपका ब्रेन है तो आप ब्रेन का सेल लेके यहाँ पे जोड़ दोगे क्या, ये ऐसे ऑर्गन बनेगा क्या कोई लिवर का, नहीं. अगर फॉर एग्जाम्पल दिस इज लिवर, देन ऑल सेल्स शुड बी ऑफ लिवर सेल्स, तभी हम उसे एक कलेक्शन ऑफ सेल्स बोलेंगे, तभी वो एक टिश्यू कहलाएगा. समझ में आ रहा है? सो हियर लाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस कीवर्ड्स. डेफिनेशन में आपको एग्जैक्ट लिखना होता है, यू कांट जस्ट राइट डाउन लाइक सिनोनिम्स और एनी अदर वर्ड्स जो आपको याद आ रहा है, बिकॉज इट शुड बी डिफाइंड, इट गिव्स दैट सब्जेक्ट और इट गिव्स दैट कोर टर्म अ डेफिनेशन, सो इट शुड बी स्पेसिफिक, तभी आप आउट ऑफ स्कोर करोगे एग्जाम में, राइट. फॉर एग्जाम इट शुड बी स्पेसिफिक. अब से हम जो भी डेफिनेशन लर्न करेंगे, यू कीप ऑन राइटिंग इन योर नोट्स एज वेल एज फ्यू मोर पॉइंट्स, इफ यू एड ऑन इन टू दोज नोट्स फ्रॉम योर टेक्स्ट बुक, इट विल बी अ कॉम्बिनेशन ऑफ परफेक्ट नोट्स फॉर रिविजन. सो आपको भूलना नहीं है, टिश्यू इज अ ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल्स परफॉर्मिंग स्पेसिफिक. लिवर है तो क्या करेगा, लिवर है तो बॉडी में डिटॉक्सिफिकेशन, मेटाबॉलिज्म, डिफरेंट फंक्शन करेगा. ब्रेन के सेल्स है, सपोज इफ दिस इज अ ब्रेन, राइट, दिस इज अ ह्यूमन ब्रेन, राइट, आपने पढ़ा है ये 8th में, तो इसमें न्यूरॉन्स होते हैं, राइट, देर आर न्यूरॉन्स, एक्सॉन्स, राइट, ऐसे काफी होते हैं, डेंड्राइट्स, राइट. सो ये ग्रुप ऑफ सेल्स रहेगा, सिमिलर होंगे, तभी तो ये ब्रेन का टिश्यू कहलाएगा. अगर आप इसमें कोई लिवर का सेल डाल दो तो उसे टिश्यू बोलेंगे क्या, नहीं. आप बोलोगे सर अभी तो हमने सीखा है इट इज ग्रुप ऑफ सिमिलर सेल्स, तो वो सिर्फ ब्रेन के होने चाहिए, नो लिवर सेल्स. सो डेफिनेशन में सिमिलर वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट. उसी तरह प्लांट में होता है, अगर ये कोई ट्री है तो उसमें स्पेसिफिक पार्ट का स्पेसिफिक सिमिलर सेल्स होंगे जो कि टिश्यू बनाएंगे, हम इन डिटेल सीखेंगे. ऑल क्लियर? सो नेक्स्ट, टाइप्स ऑफ टिश्यूज. हमने टिश्यूज का मीनिंग देखा, डेफिनेशन देखा, and we have also learned about the relationship between tissue, organ, system and organism. हर एक organ का एक specific tissue होगा, एक specific system होगा, उसी की तरह वो group of tissues is called as organ. ये organ है, liver है, तो इसमें क्या है, tissues का group है, पूरे tissues, इनका भी एक group बनता है. Group of cell is called as tissue and a group of tissue is called as an organ. इसी तरह different organs plants में बनते हैं, animals में बनते हैं, जैसे प्लांट्स में रूट सिस्टम, शूट सिस्टम, रूट्स, फ्लावर्स, लीव्स, उसी तरह एनिमल्स में, ह्यूमंस में नर्व सेल्स, मसल सेल्स, ऑर्गन, टंग, हर एक का स्पेसिफिक फंक्शन है. क्लियर है? सो वील लर्न अबाउट टाइप्स ऑफ टिश्यू. बेसिकली देर आर टू टाइप्स ऑफ टिश्यू, प्लीज मेक नोट्स. क्या है, फर्स्ट इज प्लांट टिश्यूज, it is divided into two categories, two types, right, and second animal tissue. इस टॉपिक में हम दोनों के रिलेटेड डिटेल्स पढ़ेंगे. प्लांट टिश्यू भी पढ़ना है हमें इन डिटेल, what are the types, what are the functions, different functions and what is the importance of plant tissue. अभी हमने देखा, हम प्लांट्स देखते हैं, we go into forests, we go into wildlife sanctuaries, we go into
Even roadside, when we traveling by car, we see so many trees. So isn't it interesting to learn about the tissues, the cells who make those plants? Isn't it interesting, right? उसी तरह animals में क्या होता है? Skin के tissues होते हैं, brain के tissues होते हैं, muscles के tissues होते हैं, right? हम सब कुछ in detail सीखेंगे कि epithelium क्या होता है. So many things. So don't worry about that. Just go with the flow. And just enjoy learning biology. It is so much of fun, right? So first we'll study about plant tissues. हम पहले क्या सीखेंगे? We'll study about plant tissues first. अब आप बोलोगे सर plants में भी दो types होते हैं क्या? जैसे tissues में दो categories है. तो मैं बोलूँगा हाँ. In plant, it is divided into two types of tissues. Which are those two types? First is meristematic. Don't worry about the terms. आपको लग रहा होगा ये क्या सर डिफिकल्ट नाम है, ये कैसे याद होगा? हो जाएगा. जस्ट गो विद द फ्लो. आप जैसे जैसे लेक्चर सुनोगे उसका मीनिंग समझोगे, आप बिल्कुल याद कर लोगे. मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ये प्लांट से रिलेटेड स्टडी कर रहे हैं हम. एंड सेकंड, व्हाट इज सेकंड? सेकंड इज परमानेंट टिश्यू. तो इनके डिटेल्स में जाने से पहले हमें इनका मीनिंग समझना जरूरी है. तो व्हाट आर मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और मेरिस्टेम, आल्सो कॉल्ड एज व्हाट? मेरिस्टेम. सिर्फ मेरिस्टेम भी बोलते हैं इसे. तो हमें समझना होगा कि मेरिस्टेमेटिक टिश्यू एग्जैक्टली है क्या. सो लेट्स गो, वी विल स्टडी अबाउट मेरिस्टेमेटिक टिश्यू फर्स्ट. बिल्कुल डिटेल में समझेंगे हम एग्जैक्टली क्या है ये मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज, राइट? अब ये टिश्यू का टाइप है, प्लांट टिश्यू का टाइप है, हमने ये तो समझ लिया. बट व्हाट इट इज एग्जैक्टली? सो इट इज अ रीजन ऑफ प्लांट टिश्यू फाउंड चीफली एट द ग्रोइंग टिप्स, राइट? कहां पे मिलता है ये? फर्स्टली हम समझेंगे कि एग्जैक्टली ये टिश्यू कौन से सेल्स का बनता है. लोकेशन तो हम चलो देख लेंगे, बट आपको ये भी तो पता होना चाहिए कि इसमें कौन से सेल्स होते हैं. सो सेल्स ऑफ मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, फर्स्ट पॉइंट, कैन मल्टीप्लाई, सिंगल सेल कैन मल्टीप्लाई To produce new cells. यानी क्या? अगर ये एक meristematic tissue है जो कि बहुत सारे cells का बना है, right? इसमें से मैंने एक single cell को study करना है. तो अगर मैं देखूँ तो ये cell क्या करता है? इसमें ability है to multiply, right? ये जब grow होता है ना different plants के अलग अलग locations पे, तो ये इसके multiplication की वजह से ही एक plant की growth होती है. So मल्टीप्लीकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आपको क्वेश्चन में पूछे द सेल्स विच कैन मल्टीप्लाई इन टू न्यू सेल्स एंड फॉर्म्स अ टिश्यू, दैट इज कॉल्ड एज मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, परमानेंट टिश्यू एंड अदर टू ऑप्शंस, या फिर फिल इन द ब्लैंक, देन व्हाट यू विल से? इट इज मेरिस्टेमेटिक टिश्यू. चलो फिर भी अगर आपको लग रहा है सर फिर भी अगर कंफ्यूजन हुआ तो एग्जाम में प्लीज मेक इट मोर इजी, तो व्हाई नॉट टू वरी, हमारे पास और एक ट्रिक है. सो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में फर्स्ट लेटर क्या है? एम, राइट? एम, एम ई आर आई. एंड मल्टीप्लीकेशन में फर्स्ट लेटर क्या है? एम. सो राइट, सो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू विल मल्टीप्लाई, एम एम मल्टीप्लाई, और दे विल फॉर्म न्यू सेल्स एंड ग्रोइंग एंड एट ग्रोइंग एंड. आसान है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, the cells of meristematic tissue can multiply. आसान है, right? आसान है क्या नहीं? अगर आपको notes में mark करना है तो you can just mark with another pen or just make a circle and round. आपको exam में नहीं करना है ये. ये सिर्फ आपको याद आने के लिए कि हाँ सर ने हमें ये lecture में video में पढ़ाया था. और हमें exam में अगर confusion हो जाए options में या fill in the blanks में, तो हमें सर की lecture की वो बात याद आ जाए. क्योंकि बार बार तो आप ये वीडियोस नहीं देखोगे, इट विल टेक लॉट्स ऑफ टाइम.
देन व्हाई टू क्रिएट सो मच ऑफ कंफ्यूजन्स ना. जब फर्स्ट टाइम ही देख रहे तभी हम अच्छे से नोट्स बना लेंगे, कीवर्ड्स वहीं पे साइड में नोट्स में लिख लेंगे. और ये तो कीवर्ड्स हमें एग्जाम में नहीं लिखना है, हमें थोड़ी ना एग्जाम में ऐसे मार्क करना है, नहीं. इट इज जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग कि आप पढ़ लो, एग्जाम में आप सही मार्क करोगे. तो ऐसे बहुत सारे ट्रिक्स हम ओवर द टाइम बायोलॉजी में पढ़ेंगे. वी विल स्टडी अबाउट टर्म्स, निमोनिक्स, ट्रिक्स विच विल मेक इट सो सो ईजी एंड इंटरेस्टिंग फॉर ऑल ऑफ यू. क्लियर है मेरिस्टमैटिक टिश्यू? नेक्स्ट. अब आप पूछोगे सर वेयर इज दिस मेरिस्टमैटिक टिश्यू इज प्रेजेंट, तो मैं आपको उसका लोकेशन बताऊंगा. मेरिस्टमैटिक टिश्यू इज प्रेजेंट एट ऑल ग्रोइंग पॉइंट्स ऑफ द प्लांट. वेरी इंपॉर्टेंट. इट इज प्रेजेंट वॉट मेरिस्टमैटिक टिश्यू राइट एट ऑल ग्रोइंग पॉइंट्स ऑफ प्लांट. आपको तो पता है कौन से ग्रोइंग पॉइंट्स है प्लांट्स के. बेसिक प्लांट्स हमने पढ़ा है एट्स आईसीएसई में भी. यू आर नाउ इन द नाइन्थ स्टैंडर्ड, सो आसान है, हम फिर से रिवाइज करेंगे. सी इफ दिस इज अ प्लांट, इफ दिस इज अ सॉइल, सो ये क्या है, एक रूट है. आपने ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स पढ़ा था एट्थ स्टैंडर्ड में राइट. रूट के थ्रू एब्जॉर्प्शन होता है, देयर आर जाइलम फ्लोएम, याद आ रहा है कुछ? वो हम बिल्कुल आगे भी पढ़ना है, हमें रिविजन होगी आपके लिए वो राइट. बहुत इंटरेस्टिंग है. अभी के लिए आपको क्या समझना है कि मेरिस्टमैटिक टिश्यू इज प्रेजेंट एट ऑल ग्रोइंग पॉइंट्स ऑफ द प्लांट. सी इफ दिस इज द ग्रोइंग एंड, यहाँ पे भी प्रेजेंट है. सी आउटलाइन किया है मैंने ग्रीन में ये राइट. ये जो है, ये जो सेल्स दिख रहे हैं आपको छोटे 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 छोटे, दिस आर मेरिस्टमैटिक टिश्यू सेल्स विच आर ग्रोइंग. और तभी तो ये प्लांट ऐसे ऐसे बढ़ेगा, ओवर द टाइम इसकी ग्रोथ होगी, एक बड़ा ट्री बनेगा ये राइट. अभी तो छोटा सा पौधा है, वैसे ये रूट्स भी बढ़ेंगे. अगर रूट्स के एंड में रहेगा तो तभी ये रूट्स के ब्रांचेस होंगे, सेकेंडरी रूट, देन देयर आर टर्शियरी रूट्स, रूट हेयर्स. आपने लास्ट ईयर पढ़ा था ये छोटे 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 रूट हेयर्स होते हैं जो वाटर एब्जॉर्प्शन को हेल्प करते हैं. तो हर एक के टिप पे क्या होगा, विच टिश्यू, मेरिस्टेमैटिक टिश्यू राइट. याद आएगा आपको ना, पक्का समझ में आएगा. एंड सी देर आर टू टाइप्स बेसिकली मेरिस्टेमैटिक टिश्यू किस में डिवाइड होते हैं. वन इज अपाइकल और टर्मिनल एंड सेकंड इज लैटरल. तो अगर इस डायग्राम में देखे तो व्हाट इज अपाइकल, अपाइकल मींस एट अपेक्स. वर्ड का मीनिंग क्या है, अपेक्स मींस टिप, अपेक्स और टिप. तो ये जो टिश्यू यहां पे है इसे हम क्या बोलेंगे, द टिश्यू विच इज प्रेजेंट, द मेरिस्टमैटिक टिश्यू विच इज प्रेजेंट एट द अपेक्स ऑफ अ लीफ और ट्री और लीफ स्टेम इज कॉल्ड एज अपाइकल मेरिस्टमैटिक टिश्यू और अपाइकल मेरिस्टेम. फर्स्ट टाइप. व्हाट इज सेकंड, सेकंड विच इज प्रेजेंट लैटरली. ये देख रहे हो आप, लैटरली ये ट्री का ग्रो विड्थ में भी ग्रोथ होगी. सो लैटरल लोकेशन पे जो प्रेजेंट है उसे हम बोलते हैं लैटरल मेरिस्टेम और कैंबियम. इसे हम और डिटेल में आगे देखेंगे, अभी के लिए आपको क्लियर है. ये रूट्स का मैग्निफाइड व्यू है, दिस इज रूट्स, रूट्स है ये, रूट्स का टिप, ग्रोइंग एंड. आपको दिख रहा है ये येलो में मार्क सेल्स छोटे छोटे, दिस आर दी सेल्स राइट, दिस आर दी रूट्स, अपाइकल मेरिस्टेमैटिक सेल्स. ये है स्टेम, लीव्स में जो ग्रोइंग एंड है ऊपर, एरियल पार्ट्स ऑफ प्लांट्स का, उसमें जो मेरिस्टेमैटिक टिश्यू है. क्लियर है? सो बेसिकली मेरिस्टेमैटिक टिश्यू इज क्लासिफाइड इनटू अगेन टू कैटेगरीज. हर एक के टू टू कैटेगरीज है अंदर अंदर. मेरिस्टेमैटिक टिश्यू कैटेगराइज्ड इनटू टू मेन कैटेगरीज, टू टाइप्स ऑफ होते हैं ये टिश्यू. फर्स्ट कौन सा होता है, फर्स्ट अभी हमने ऊपर देखा अपाइकल, अपेक्स पे होता है अपाइकल मेरिस्टेम राइट. एंड सेकंड, सेकंड इज लैटरल मेरिस्टेम. इसका दूसरा नाम क्या है, लैटरल यानी लैटरल साइड में, दूसरा नाम कैंबियम. आप पूछोगे सर व्हाट इज कैंबियम, इट इज अ टिश्यू लेयर ऑफ एक्टिवली डिवाइडिंग सेल्स फाउंड इन द एरिया बिटवीन जाइलम एंड फ्लोएम एंड दे फॉर्म और दे फिल अप द टिश्यू स्पेस एंड दे आर पैरेलल टू द रो ऑफ सेल्स. यानी अगर ये ट्री है इसमें जाइलम और फ्लोएम वेसल्स है, ये बाक है ट्री का राइट. तो इसके बीच में जो ये सेल्स का ग्रुप होता है ना, जो कि फिर क्या करता है, इसकी ग्रोथ करता है ना, ट्री विड्थ में भी तो बढ़ेगा. सो दैट इज कैंबियम. सिंपली इट इज अ टिश्यू लेयर ऑफ एक्टिवली डिवाइडिंग सेल्स प्रेजेंट इन बिटवीन वैस्कुलर बंडल्स. हम आगे सीखेंगे परमानेंट टिश्यूज में
कि कंडक्टिंग टिश्यूज क्या होते हैं, हम फिर से रिवाइज करेंगे जाइलम एंड फ्लोएम। अभी के लिए आपको नाम याद रखना है, लैटरल मेरिस्टेम ऑल्सो वन एंड द सेम, कैम्बियम यानी अनदर नेम फॉर लैटरल मेरिस्टेम। अगर आप इस डायग्राम में देखो, इस पिक्चर में, तो बहुत आसान है, राइट? व्हाट इज दैट? देयर आर बेसिकली टू थिंग्स गिवन। कौन सी दो चीजें दी है इसमें? ये प्लांट दिख रहा है आपको, दिस इज वन ऑफ द प्लांट, राइट? ये इसके रूट्स है, राइट? सो अपिक्स पे फर्स्ट कैटेगरी क्या है, हमने अभी देखा टू टाइप्स ऑफ मेरिस्टेम। अपाइकल मेरिस्टेम कॉजेस प्राइमरी ग्रोथ, यानी क्या, लेंथनिंग, लेंथ बढ़ेगा इस डायरेक्शन में प्लांट का। एक तो एक रूट्स की लेंथ बढ़ेगी इस डायरेक्शन में नीचे, दे आर प्रेजेंट एट द रूट टिप्स एंड अपाइकल, राइट? ऑकर्स एट टिप्स ऑफ शूट्स एंड रूट्स। शूट सिस्टम इज लीव्स एंड स्टेम्स, एंड रूट सिस्टम इज, दीज आर रूट्स ऑफ प्लांट, एंड दे प्रोड्यूसेस न्यू लीव्स एंड फ्लावर्स, राइट? अपेक्स में जो जो भी न्यू लीव्स एंड फ्लावर्स आएंगे ना यहाँ पे प्लांट में, दे आर प्रोड्यूस्ड बाय अपाइकल मेरिस्टेम। आसान है। नाउ मैंने एक कट सेक्शन लिया यहाँ से इस प्लांट को, और मैं स्टडी करना चाहता हूँ कि लैटरल मेरिस्टेम क्या होता है, जो कि सेकेंडरी और वाइडनिंग करता है प्लांट की। सो इट इज ऑकर्स एट कैम्बियम, मैंने कहा ना इसमें वेस्कुलर बंडल्स होते हैं जाइलम, तो इसके आजू बाजू में आपको दिख रहा है ये राउंड, मैंने इसको मैग्निफाई किया, तो ये जो सेक्शन है ये है लैटरल मेरिस्टेम। इट प्रोड्यूसेस बार्क ऑन ट्रीज, जो ट्रीज के बार्क होते हैं ना, अब ये अभी तो छोटा लग रहा है, आगे जाके ये अगर बार्क है ट्री का, छोटा सा प्लांट है, ये बड़ा ट्री जब बनेगा तो इसका विड्थ भी बनेगा, लेंथ तो बढ़ ही रहा है, विड्थ भी बढ़ेगा, राइट? सो दिस विड्थ इंक्रीजिंग, अभी छोटा विड्थ है तो बड़ा हो गया। सो ऑकर्स एट कैम्बियम इन इट इंक्रीजेस द विड्थ। लैटरल मेरिस्टेम क्या करेगा, लैटरली, लैटरली ये लैटरल साइड है, विड्थ बढ़ाएगा। आसान है, क्लियर? फिर भी अगर कंफ्यूजन है तो हम इस पिक्चर के थ्रू समझेंगे। सी इट इज फुल्ली ग्रोन ट्री, ये तो आपको दिख रहा है, दिज आर लीव्स, दिज आर ब्रांचेस, एंड वॉट, दिस इज कॉल्ड एज बार्क। ये जो दिख रहा है ना, ये पूरा, इसे वुड और बार्क कहते हैं हम, ये दिख रहा है इतना। तो मैं आपको पूछूंगा कि ये बार्क में क्या है जो इसकी ग्रोथ इतनी हुई है? ये छोटा सा पौधा था पहले, आपको पता है, इट वॉज अ स्मॉल प्लांट, और फिर ये बड़ा होके क्या हो गया, इंटू अ बिग ट्री। सो ये जो ब्रांचेस इसके टिप्स में जो दिख रहा है, तो इसकी जो लेंथ वाइज ग्रोथ है वो किस वजह से हुई है, अभी हमने देखा अपाइकल, अपेक्स, इट इंक्रीजेस द लेंथ ऑफ प्लांट, फ्लावर्स, ये जो लीव्स है इन सब में अपाइकल होता है, या फिर ये जो रूट्स है नीचे, राइट? बट अगर मैं पूछूं आपको कि इसमें जो जाइलम फ्लोएम वेसल्स है जो कंडक्शन ऑफ वाटर करते हैं, यहाँ पे कौन से सेल्स है कि ये प्लांट का जो इतना सा विड्थ था वो इतना बड़ा हो गया, इसका विड्थ इतना बढ़ गया, सो देयर लाइज कैम्बियम और लैटरल मेरिस्टेम। आसान है, राइट? क्लियर? सो अगर ये प्लांट है और मुझे इसमें मेरिस्टेमेटिक सेल्स को देखना है, मेरे पास एक माइक्रोस्कोप है, राइट? क्योंकि स्टडी करने के लिए सेल इज सो स्मॉल स्ट्रक्चर, तो मैंने यहाँ पे क्या किया, ये अपेक्स से एक सेक्शन लिया और अंदर स्टडी किया, तो आई कैन सी दिस डिवाइडिंग सेल्स गोइंग अपवर्ड, दिख रहा है आपको ये, दिस आर द मेरिस्टेमेटिक सेल्स जो कि क्या कर रहे हैं, नए नए लीव्स को बना रहे हैं, राइट? यहाँ पे फ्लावर्स भी आएंगे, फ्रूट्स भी आएंगे, सो लेंथ भी बढ़ रही है, नीचे रूट्स में भी है, रूट्स में जो होता है यहाँ पे मैंने लेबल किया है, सी दीज आर, ये जो ब्लू दिख रहा है आपको, ब्लू, एंड दिस सेल्स ये ग्रो हो रहे हैं, किस वजह से, एक्टिवली डिवाइडिंग मेरिस्टेमेटिक सेल्स जो दे आर प्रेजेंट इन रूट्स एंड टिप्स ऑफ प्लांट ग्रोइंग एंड्स, दे आर डिवाइडिंग सेल्स, ऑल्सो दे आर प्रेजेंट इन स्टेम्स, क्लियर है? लास्टली मेरिस्टेमेटिक टिश्यू में हम क्या पढ़ेंगे, सी ये टिप्स में दिख रहा है, अगर फिर से मैं एक बड़ा माइक्रोस्कोपिक पिक्चर मैग्निफाई करके इन सेल्स को देखूं तो वो ऐसे दिखेगा, सी आई एम स्क्रोलिंग डाउन एंड दिस इज वंस अगेन वन ऑफ द पिक्चर विच इज डिपिक्टिंग द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ मेरिस्टेमेटिक सेल्स। आ रहा है समझ में, क्या है ये, इसमें आपको दिख रहा है कि मेरिस्टेमेटिक सेल्स के क्या फीचर्स है, चीफ कैरेक्टरिस्टिक एज गिवन इन योर बुक्स, आप इस लेक्चर के बाद नोट डाउन करना उसे नोट्स में, ओके, दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। सी फर्स्ट सेल्स आर स्मॉल, हम देखेंगे, देख रहे हो छोटे छोटे सेल्स हैं, ये टिप है,
ग्रोइंग एंड ऑफ लीव्स प्लांट्स अपेक्स पे बोला था ना मैंने, तो ये ग्रो हो रहा है यहां से, दिख रहा है आपको ग्रोइंग एंड राइट। तो ये जो सेल्स होते हैं ये क्या है, स्मॉल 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 सेल्स है, दे आर क्यूबॉइडल, आप देख रहे हो ये शेप, क्यूबॉइड होता है ना, क्यूबॉइड वैसा शेप है इनका, एवरी सेल इज क्यूबॉइडल। सेकंड पॉइंट थर्ड, देयर सेल वॉल इज थिन, थिक नहीं होता है बहुत, क्योंकि वो ग्रोइंग है ना, तो थिन सेल वॉल होता है, एकदम थिन सेल वॉल के बने होते हैं, थिन थिन, सो दैट ग्रोथ और रिप्लिकेशन आसान हो जाए, सेल वॉल इज थिन, आई एम अंडरलाइन द इंपॉर्टेंट वर्ड। देन न्यूक्लिया आर लार्ज, देख रहे हो आप ये रेड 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 न्यूक्लिया, हर एक सेल के अंदर न्यूक्लियस है जो कि लार्ज है। अब न्यूक्लियस लार्ज क्यों है, क्योंकि दे आर डिवाइडिंग सेल्स, दैट्स व्हाई देयर न्यूक्लियस इज लार्ज, क्रोमोसोम्स डीएनए, आपको सबको पता है सेल का स्ट्रक्चर राइट। देन वैक्यूल्स ऑलमोस्ट अब्सेंट, अभी ये ग्रो हो रहे हैं, इनमें अभी होना है, तो क्या होगा, वैक्यूल्स होते हैं ना प्लांट सेल में, तो वो क्या होते हैं, वैक्यूल्स आर अब्सेंट, नो वैक्यूल्स, नो वैक्यूल्स, दे आर अब्सेंट। देन नेक्स्ट पॉइंट, सेल्स आर टाइटली पैक्ड, एकदम टाइटली है ये पैक, इनके अंदर स्पेस दिख रहा है, द स्पेस बिटवीन टू सेल्स इज कॉल्ड एज इंटरसेल्यूलर, इंटरसेल्यूलर स्पेस, आसान है, इंटर इज बिटवीन टू सेल्स, तो इन दोनों में क्या होगा, ये जो सेल्स है ये पैक्ड है, एकदम पैक्ड, आपको दिख रहा है ना, ये डेंस टिश्यू है मेरिस्टेमेटिक, बिल्कुल एक दूसरे को चिपक के ऐसे सेल्स का कलेक्शन है, सो देयर इज नो इंटरसेल्यूलर स्पेस, नो इंटरसेल्यूलर स्पेस, यानी इनमें स्पेस नहीं है दो सेल्स के बीच में। सेवंथ पॉइंट, सेल्स आर एक्टिवली डिवाइडिंग, हमें पता है एम फॉर मेरिस्टेमेटिक एंड एम फॉर मल्टीप्लीकेशन, हमने सीखा है सबसे पहले। एंड लास्ट लीव, एट पॉइंट इज न्यू सेल्स आर ट्रांसफॉर्म्ड इनटू मैच्योर परमानेंट टिश्यू, वेरी इंपॉर्टेंट, ये जो मेरिस्टेमेटिक सेल्स है ना जो मल्टीप्लाई हो रहा है, आगे जाके जब ये बड़े होंगे, ये सेल एकदम से बड़ा, तो यही बोल, इसे ही हम बोलेंगे परमानेंट टिश्यू, विच इज सेकंड कैटेगरी ऑफ प्लांट टिश्यू, परमानेंट टिश्यू हमने शुरू में सीखा, और ये हम कल सीखेंगे, वी लर्न अबाउट परमानेंट टिश्यू इन टुमारोज लेक्चर राइट। सो टुडे वी आर डन विथ मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, बेसिक सेल्स एंड व्हाट इज बायोलॉजी राइट। आई होप यू एंजॉयड द लेक्चर्स, टुडेज लेक्चर, एंड प्लीज गिव फीडबैक योर डाउट्स टू स्नेहल सर, सो दैट आई कैन convey and solve your doubts if any, and keep on enjoying and learning biology. So take care, bye bye.